chance to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a hard to. Hi guys, welcome back to my channel Golgappa Girl. I am Pooja और मैं हूँ उदयपुर में. We landed in उदयपुर and now I am on my way to Lake Pichola Hotel. Actually होटल के बारे में मैंने इतना सुना था कि मैंने यही होटल बुक कर दी. तो ये वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ लेक पिचोला होटल, रूम्स, ब्रेकफास्ट बुफे. वहाँ पे हम कुछ खाने के लिए भी ऑर्डर करेंगे. तो मैं आपको सब दिखाने वाली हूँ. सो इफ यू आर कमिंग टू उदयपुर और अगर आपको ये होटल बुक करनी है, सो इट कैन बी अ लिटिल हेल्पफुल फॉर यू. सो स्टे ट्यून एंड वॉच द होल वीडियो टू नो द रिव्यू ऑफ दिस होटल. तो जो होटल हमें जाना है वहाँ पे गाड़ी अंदर नहीं जाती है. सो आई कॉल्ड अप द होटल एंड दे हैव सेंट एन ई-रिक्शा. That's our e-rickshaw. So this we are gonna take and go to our hotel. Pramod is holding my bags. Yeah. Thank you. Thank you so much. Cheers. एंट्रेंस पे ये देखिए बहुत ही छोटी छोटी ऐसी डिज़ाइंस हैं विच इज़ एक्चुअली एनहांसिंग. और क्योंकि हमने लेक व्यू लिया है तो हमें लेक का व्यू है. बट बिफोर दैट लेट मी शो यू द रूम डिसेंट है, ना ही इतना बड़ा है ना ही इतना छोटा है. बहुत ही सिंपल. दिस इज़ द बेड. इसका पूरा डिज़ाइन ही देखिए और बहुत ही सिंपल है. और जैसे पुराने ज़माने के टाइम पे ऐसे बेड्स होते थे विथ लाइक वुडन बैक. हियर्स अ स्मॉल लैम्प. आप लैम्प पे ये डिज़ाइन देखिए. यहाँ पे थोड़ा मार्बल टाइप डिज़ाइन है. यहाँ पे एलिफेंट्स का ग्राफिक है. बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में. मेरी इतनी छोटी छोटी चीज़ें हैं. दिस इज़ मी. और यहाँ पे एक छोटा सा कबर्ड है. लेट्स ओपन दिस. ओके, इट्स लॉक्ड. एक सेफ भी पड़ा है अंदर और लाउंजी बैग है. देन लुक एट दिस ब्यूटिफुल मिरर ओवर हियर. यहाँ पे एक छोटा सा कारपेट है कलरफुल सा. दिस इज़ द टीवी. यहाँ पे हमने हमारा पूरा सामान ऐसे फेंक दिया है. और यहाँ पे छोटे सेक्शंस हैं लाइक टी सेक्शन. मेन्यू पड़ा हुआ है, रिमोट कार्ड्स हैं. और यहाँ पे देयर इज़ अ फ्रिज जो कि पूरी खाली है. सो देयर इज़ नो मिनी बार सॉर्ट ऑफ अ थिंग. ये लैंटर्न्स देखिए यहाँ पे. दे आर सो ब्यूटिफुल. और एसी और फैन दोनों ही हैं. थोड़ी पेंटिंग्स हैं यहाँ पे. जग निवास. और अब मैं आपको दिखाऊंगी यहाँ का व्यू. दिस इज़ द व्यू फ्रॉम हियर. ओके, तो बिकॉज हमने डीलक्स सी लेक व्यू लिया है तो यहाँ पे आप देखेंगे कि देयर आर 2 chairs and this is the view from here. It's so beautiful. It's kind of a heritage property. और यहाँ पे आपको रहने में मालूम पड़ेगा डिज़ाइन है. It's inspired from राजपूताना. ये देखिए वॉशरूम. पूरे होटल में अगर आप देखेंगे तो बहुत ही राजपूताना स्टाइल आर्किटेक्चर है. दिस इज़ अ नाइस मिरर. दिस इज़ द टॉयलेट एंड हियर्स अ बाथटब. यहाँ पे आपके सारे शैम्पूज, शावर जेल, डेंटल किट, मेड किट, मॉइस्चराइजर्स, लोशन, शैम्पूज, ये सब पड़े हैं. ऑल ऑफ दैट ओवर हियर. रूम लुक्स रियली गुड. आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये रूम कैसा लगा. और ये रूम के जो भी रेट्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी. सो यू नो मैंने कितने में बुक किया. बट प्लीज़ ऑल्सो अंडरस्टैंड कि जो रूम के रेट्स हैं दे कीप फ्लक्चुएटिंग. सो मेक श्योर यू कीप चेकिंग द वेबसाइट फॉर द एक्चुअल रेट्स. अभी हम आ गए हैं ऊपरे. ये एक्चुअली लेक पिचोला होटल का रूफटॉप रेस्टोरेंट है एंड दिस इज़ वेरी पॉपुलर. ऑल्दो ये फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट्स में आ जाता है बिकॉज ऑफ इट्स एम्बियंस, कॉस्ट एंड एवरीथिंग. बट हमने सोचा कि आज हम डिनर यहीं पे करेंगे. बहुत लेट हो गया है एंड नाउ वी आर सो टायर्ड कि हमें बाहर जाने को बिल्कुल भी नहीं हो रहा है. बट दिस प्लेस इज़ रियली नाइस बिकॉज यू स्टेइंग हियर. तो हमने रिज़र्व कर दी. सो वी हैव गॉट
a table near the view. The weather is extremely good. Let me show you the menu and let's see what we're gonna have. This is how the menu of Upre looks like. Appetizers, there are vegetarian and non-vegetarian appetizers. Then there are soups, salads, main courses, both vegetarian and non-vegetarian. Snacks which are only till 6 PM. फिर यहाँ पे pizzas हैं, Chinese options हैं, desserts. तो ऐसा मेन्यू तो काफ़ी डिसेंट है, बहुत सारे ऑप्शंस हैं चूज़ करने के लिए. बट बिकॉज हमने दोपहर को भी रोटी और सब्ज़ी खाई थी, तो आई थिंक नाउ वी आर गोना हैव सम एपेटाइजर्स. फिर भी देखते हैं हम. तो ये हमने ऑर्डर किया है, ये है फिश फिंगर्स और नाचोस विद साल्सा सॉस, चीज़, jalapenos, some tomatoes. Let's eat. ये बहुत ही टैंगी है, बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं है. नाचोस बहुत ही क्रिस्पी हैं एंड jalapenos and cheese is actually bringing a lot of flavor. चीज़ बहुत ही कम डाला हुआ है, दिखने में बहुत ज़्यादा लग रहा है बट इट्स रियली नाइस. नेक्स्ट चीज़ जो मैं ले रही हूँ आर दीज फिश फिंगर्स. ओ माय गॉड, ये देखिए, मैं सिर्फ ये प्लेट पर रखा और ये ब्रेक भी हो गया. इतना टेंडर है ये. थोड़ा सा ये सॉस ले लूँगी मैं, टाटर डिप. लेट्स कट दिस. देखिए बहुत इजीली ब्रेक हो गया ये मैं हाथ से ही ले लूँगी बिकॉज दिस इज़ एक्सट्रीमली टेंडर. सो गुड. ये जो डिप है, ढेर सारे हर्ब्स डाले हुए हैं, बहुत ही गार्लिकी है. इट्स एक्चुअली वेरी नाइस. ये है बनाना फ्रिटर्स. बनाना को फ्राई किया गया है और ऊपर से चॉकलेट सॉस है. एंड दिस इज़ व्हाट मॉम इज़ गोइंग टू हैव. 2 स्कूप्स हैं इसमें, चॉकलेट का एंड बटरस्कॉच आइसक्रीम का. ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है. ये कलर से आपको दिख नहीं रहा होगा बट जो पकोड़े का कलर होता है वैसा ही कलर है, ऊपर से चॉकलेट सॉस डाला हुआ है. बनाना का बहुत स्वीटनेस है. आई थिंक चॉकलेट सॉस थोड़ा और डाला हुआ होता तो और अच्छा लगता था बट एक्चुअली काफ़ी डिफरेंट और अच्छा है. I'm gonna call it a night. बहुत टायर्ड है हम. ये खा के मैं जल्दी से सो जाने वाली हूँ. कल सुबह मिलती हूँ बिकॉज आई एम ऑल्सो गोइंग टू शो यू द ब्रेकफास्ट बुफे दैट यू गेट ओवर हियर. सो कीप वॉचिंग. गुड नाइट. हाय गाइज, गुड मॉर्निंग. सुबह के 9:30 बज रहे हैं एंड आई एम वेरी हंग्री. लेट्स गो हैव ब्रेकफास्ट. और जैसे मैंने आपको बताया था, आई एम गोना बी शोइंग यू द ब्रेकफास्ट बुफे एट लेक पिचोला होटल. सो आई एम गोना डू दैट. लेट्स गो. बाय द वे, व्यू देखिए, व्यू इज सो ब्यूटीफुल. आज थोड़ा एक्चुअली सनी है. लेट मी शो यू द व्यू. इजंट दिस व्यू ब्यूटीफुल? Let's go eat. सो ये है ब्रेकफास्ट मेरा आज का. मैंने आपको पूरा स्प्रेड दिखा दिया, बहुत ही डिसेंट स्प्रेड है. मैंने जूस ले लिया है, मैंगो जूस. बनाना शेक का भी ऑप्शन था. चोकोस मेरे फेवरेट हैं. हु लव्स चोकोस? लेट मी नो इन द कमेंट्स. मैं जब भी होटल में ब्रेकफास्ट करती हूँ चोकोस मैं डेफिनेटली लेती हूँ. देन दिस इज़ अ खमन, देन चिकन सॉसेज, पूरी भाजी, अंडा इज़ अ मशरूम एंड चीज़ एग. मैंने उतना ही लिया है जितना मैं खा सकती हूँ. मुझे ऐसे अपनी पूरी प्लेट भर नहीं देनी है कि मैं फिनिश भी नहीं कर सकूँ. तो अब मैं ये खाने वाली हूँ और खाने के बाद मैं आपको इसकी ओवरऑल टेस्ट बताऊँगी. ये पूरी भाजी मुझे बहुत अच्छी लगी. स्पाइसी नहीं है बिल्कुल भी. टमेटो में बनी हुई है, ढेर सारा पीस है, हल्दी डाला हुआ है. कुछ इतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, मतलब इट्स अ बेसिक टमेटो आलू सब्जी. नाउ आई एम गोना ट्राई दिस ऑमलेट. मशरूम चीज़. यू कैन ऑब्वियसली से इफ यू वांट अ मसाला ऑमलेट. ये देखिए, इसमें आपको मशरूम दिखेगा, ब्लैक पेपर,
बहुत सारा चीज़ डाला हुआ है इसमें, मशरूम्स की भी बहुत अच्छी टेस्ट आ रही है। रियली लाइक दिस वन। आई थिंक मैंने जो भी खाया मुझे सबसे बेस्ट पूरी भाजी, बट उससे भी ज़्यादा मुझे अंडा लगा। हाय गाइस, गुड इवनिंग। अभी टाइम है बोटिंग का। सनडाउन के लिए वी आर वेटिंग। 5:30 बोटिंग स्टार्ट हो जाएगी। इट्स 5:15, 15 मिनट्स रिमेनिंग। वेदर इज़ एक्चुअली वेरी प्लेजेंट, बहुत ठंडा है, इतना कुछ गर्म नहीं है। एंड आई एम जस्ट सिटिंग हियर इन माई होटल एंड चिलिंग। बाय द वे, अगर आप उदयपुर आ रहे हो तो गोइंग फॉर अ बोटिंग राइड एट लेक पिचोला इज समथिंग दैट एवरीवन विल recommend, so make sure you do it. We are paying 500 rupees. If it's worth it or not, I'll tell you once we are done. That's our boat. एक बार आप बोट पे बैठ जाते हो तो आपको ये जैकेट पहनना पड़ेगा, लाइफ जैकेट। On my breath, I'm reveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. Oh my god, इतना पीसफुल था, इतना ब्यूटीफुल था। अनडाउटेडली वन ऑफ द बेस्ट सनसेट्स ऑफ माई लाइफ। 500 रुपीज़ का ये राइड था फ्रॉम आर होटल, बट टोटली वर्थ इट। आई थिंक 1 घंटा लग गया, हाँ, अराउंड 50 मिनट्स 55 मिनट्स का राइड था। इट वॉज amazing, but I'll just say that no words and no camera can do justice to what we witnessed. So guys, this is it for today's video. I hope you guys enjoyed it, but before ending the video, it's time for today's comment shout out. The first comment is Samuel Tarley. He says, congratulations, wish you greater success in the future. Been a subscriber since you were in the low thousands and hope to see you cross million mark. Thank you so much, Samuel. Next is Sharmu M, who says, your vlogging skills are good. If you feel you can incorporate the same, it would be fun to watch. You look cute. Thank you so much, Sharmu. And what do you guys think? Should I do more of vlogging? मैंने भी recently 1-2 vlogs बनाए हैं. Make sure you check them out and let me know if I should do more of vlogging. So this is it for today's video. I hope you guys enjoyed it. मुझे लेक पिचोला होटल बहुत अच्छी लगी. It actually gives you all the luxury feels with that view and architecture. अगर मुझे होटल को ratings देनी होगी, I would give it a 8.5 out of 10. एक चीज़ जो मुझे actually बहुत ही inconvenient लगी थी इज द ट्रांसपोर्टेशन, बट उसमें होटल का कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये एरिया में जो भी होटल्स हैं वहाँ पे इशू हो सकता है। ट्रांसपोर्टेशन आपको उदयपुर में क्या खाना चाहिए, साइट सीइंग, लोकल टूरिस्टी स्पॉट्स उदयपुर में, एवरीथिंग यू गोना सी इन द अपकमिंग वीडियो। सो मेक श्योर यू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन एंड मेक श्योर यू वॉच ऑल द पार्ट्स ऑफ उदयपुर सीरीज। आई एम गोना सी यू नेक्स्ट टाइम। टिल देन खाओ पियो खुश रहो, बाय।